एक समय की बात है। एक छोटे से गांव में एक प्यारी लड़की जिसका नाम आरू था, अपनी मां के साथ रहती थी। आरू बहुत ही मासूम और जिज्ञासु थी। उसे जंगल में घूमना और प्रकृति से बातें करना बहुत पसंद था। एक दिन जब आरू जंगल में फूल चुन रही थी, उसे एक अजीब सी आवाज सुनाई दी। वह आवाज एक गहरी गुफा से आ रही थी। आरू को बहुत जिज्ञासा हुई और वह धीरे धीरे गुफा की ओर बढ़ी। जैसे ही वह गुफा के पास पहुंची, उसने देखा कि वहां एक छोटा सा ड्रैगन बैठा था। वह ड्रैगन चोटिल और उदास लग रहा था। आरू को पहले तो डर लगा, लेकिन फिर उसने देखा कि ड्रैगन रो रहा है। वह हिम्मत करके ड्रैगन के पास गई और बोली, तुम्हें क्या हुआ है? तुम इतने दुखी क्यों हो? ड्रैगन ने आंसू पोंछते हुए कहा, मुझे उड़ते हुए एक बड़ा पत्थर लगा और मैं इस गुफा में गिर गया। अब मैं अपने घर वापस नहीं जा पा रहा हूं। मेरे पंख में चोट लगी है और मैं उड़ नहीं सकता। आरू को ड्रैगन की बात सुनकर बहुत दुख हुआ। उसने सोचा, मुझे इसकी मदद करनी चाहिए। आरू ने अपने छोटे से बैग से पट्टी निकाली और ड्रैगन के पंख पर बांध दी। फिर उसने अपने गांव से कुछ जड़ी बूटियां लाकर ड्रैगन के घाव पर लगाईं। कुछ दिनों बाद ड्रैगन की चोट ठीक होने लगी। वह अब थोड़ा थोड़ा उड़ने की कोशिश करने लगा। आरू रोज उसे देखने जाती और उसके साथ खेलती। धीरे धीरे वे दोनों गहरे दोस्त बन गए। एक दिन ड्रैगन ने आरू से कहा, अब मैं ठीक हो गया हूं और अपने घर वापस जा सकता हूं। तुम्हारी मदद के बिना मैं कभी भी ठीक नहीं हो पाता। तुमने मेरे लिए जो किया है, उसके लिए मैं हमेशा तुम्हारा आरणी रहूंगा। आरू ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे खुशी है कि तुम ठीक हो गए हो। दोस्ती का मतलब ही एक दूसरे की मदद करना है। ड्रैगन ने आरू को अपनी पीठ पर बैठने के लिए कहा। आरू ने थोड़ा संकोच किया, लेकिन फिर वह ड्रैगन की पीठ पर बैठ गई। ड्रैगन ने पंख फैलाए और आसमान में उड़ान भरी। आरू को ऐसा लग रहा था जैसे वह सपने में हो। वे दोनों आसमान में उड़ते रहे, बादलों के बीच से गुजरते रहे और दूर दूर तक दुनिया को देखते रहे। जब वे वापस जमीन पर आए, तो ड्रैगन ने आरू से वादा किया कि वह जब भी उसे जरूरत होगी, वह वापस आएगा। फिर वह आसमान में उड़कर अपने घर की ओर चला गया। आरू ने उसे जाते हुए देखा और महसूस किया कि सच्ची दोस्ती कभी भी दूर नहीं होती, चाहे हम कहीं भी हों। इस तरह आरू और ड्रैगन की दोस्ती एक अद्भुत कहानी बन गई, जो गांव में सालों तक सुनाई जाती रही।